लेकर आ गया अमेज़न का क्रेट और अमेज़न को ओपन कर लेते हैं। चलो स्टार्ट। लेबल को खोल लेते हैं। पैकिंग अच्छे तरह पैकिंग तो अच्छा किया है, यूज़ भी कर सकते हैं, फिर से रिसाइकिल भी कर सकते हैं। अंदर से हमको कीबोर्ड आ गया है। कीबोर्ड को ओपन कर लेते हैं। यहाँ से ओके ओपन हो चुका है। एक कीबोर्ड है। ओके कीबोर्ड के अंदर से मैनुअल बुक आया है। डब्बा में दूसरा कुछ भी नहीं है। मिल जाएगा। कीबोर्ड का प्राइस 239 रुपीज़ को लिया है। 239 रुपीज़ को। ओके कीबोर्ड सभी में विंडो लैपटॉप विंडोज 7 विंडोज 10 एप्पल सभी में एप्पल में सेट नहीं होगा, सभी में फ़ोन में भी सेट करके यूज़ कर सकता हो। कीबोर्ड अच्छे से देखो, साइड से पीछे तो नीचे तो बैक साइड स्टैंड है। ऐसा स्टैंड लगा के हम यूज़ कर सकते हैं। ओके टाइपिंग करने में बहुत अच्छा लग रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं तो ये क्यों परचेज़ किया, तो कीबोर्ड टाइप राइटिंग प्रैक्टिस के लिए मैंने ख़रीदा हो, फ़ोन से कनेक्ट करके। इसके लिए USB भी, फ़ोन के USB लगा के यूज़ कर सकता हो। आपको वीडियो भी दिखा देता हूँ। ऐसा फ़ोन से कनेक्ट करके